Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Lord, we give you glory. We give you praise. Hallelujah. Thank you, King of glory. Thank you, Yahusha HaMashiach. Hallelujah. Thank you. Thank you, Yahusha. Thank you, Yahusha HaMashiach. Hallelujah. We bless you. Lord, we glorify your name. For your name is name above every other name. Thank you, Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Brother Raman Khanji, Jai Yeshu Masiki. Hallelujah. Have a blessed Yom Teruah. Have a blessed Feast of the Trumpet. May there be the blast of victory in your home. Hallelujah. Ruby Sangheraji, may there be blast of victory in your home. Hallelujah. We give you praise, Lord. We give you glory, give you glory, give you glory, give you glory. Hallelujah. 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 Give you glory, Lord. We give you glory. Hallelujah. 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 This is the festival today. Yom Teruah. Hallelujah. Hallelujah. May this blast of Yom Teruah heal your bodies. May this be the blast of healing in your homes. May this be the blast of breakthrough. May this be the blast of increase in your family. May this be the blast that your children go forward. They march forward and they possess the gates of the enemy. Hallelujah. Hallelujah. May the rebel children turn to the Lord. May your children excel in academia. Hallelujah. Whatever they do, whatever they touch, prospers. Hallelujah. May the blessing of Yah descends on the people of the Lord. Father, I blast the shofar in my home. Hallelujah. May the angels descend in my home, Lord God. May your holy angels come in my home. Hallelujah. May the holy angels make their permanent abode, their cantonment in this home and in the homes of your people. Bless you, Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. परमेश्वर के कलाम से आज बहुत अद्भुत बातें हम सीखने जा रहे हैं, लेकिन आइए हम पहले दुआ करें। हालेलुया। घटाओं पर सवार होकर, घटाओं पर सवार होकर ऊपर से उतरेगा, ऊपर से उतरेगा, आवेगा हमारा यीशु मसीह, आवेगा, आवेगा हमारा यीशु मसीह, आवेगा। घटाओं पर सवार होकर, घटाओं पर सवार होकर वो ऊपर से उतरेगा, ऊपर से उतरेगा, आएगा हमारा यीशु मसीह, आएगा। लॉर्ड लॉर्ड थैंक यू फॉर द ब्लेसेड होप दैट वी हैव बीनीथ अ ब्रेस्ट। लॉर्ड वी नो दैट अ किंग इज ऑन द वे. We know our King is coming to take us home.
Lord, King is coming to snatch us out of this home. Before there is disaster that would hit the earth, our bridegroom will come and take us home. Hallelujah. Thank you, Father, for the shofar blasting. Thank you, Lord, for the trumpet blasting, the shofar blasting, Lord. Lord, thank you for this sacred day of Yom Teruah. May the blessing of Yom Teruah fall upon your people. The blessing of Rosh Hashanah. This also is the new year, civil new year. In fact, yesterday was the civil new year, day before yesterday. Thank you, Father. We bless you. We give you praise. New beginning, new blessing, new anointing, new favor to come upon your people, Lord. Hallelujah. We bless you. Lord, open your word to us through your Holy Spirit. Deep, profound mysteries that are in your word. We give you praise. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Praise the blessed name of the Lord. परमेश्वर के कलाम से हम सीखेंगे योम तिरुआ क्या है. द मिस्ट्री द ब्लेसिंग देयर आर हिडन इन योम तिरुआ. हालेलुया. वी विल मेडिटेट ऑन दैट इन द माइटी नेम ऑफ जीसस ऑफ नाजरेथ. इज़राइल में बहुत ड्राई समर होता है, गर्मी बहुत भीषण होती है. कुछ एरिए में इंडिया से भी ज़्यादा गर्मी होती है. और लॉन्ग समर के बाद इज़राइल की ये जो योम तिरुआ है, परसों का दिन था, ये 3 दिन का फेस्टिवल है. योम तिरुआ ये फॉल की इंडिकेशन है. ड्राई समर, सूखी गर्मियाँ गुजर गई, फॉल आ रहा है. फॉल की पहली फीस्ट है ये. और ये जब सेलिब्रेट की जाती है, मैंने आपको बताया, शोफार इज़ ब्लोन. असल में इस पर्व से पहले 30 दिन पहले लगातार 30 दिन शोफार ब्लो किए जाते हैं. और ये क्लाइमैक्स होता है ट्रम्पेट की फीस्ट. ट्रम्पेट्स एंड शोफार्स कीप ऑन ब्लोइंग. आपको मालूम क्यों? बिकॉज दिस इज द वेक अप कॉल. दिस इज द वेक अप कॉल. जाग जाओ. ये वेक अप कॉल है. इन अ वे दिस इज द लास्ट वार्निंग. हालेलुया. तो ये जो समय होता है इसराइली लोगों के लिए रोश हशाना से, जिसे योम तिरुआ या फीस्ट ऑफ ट्रम्पेट कहते हैं, रोश हशाना से लेके 10 डेज अगले, ये 2 दिन की फीस्ट और 3 दिन लगती है, चलती है ये. आज 3rd डे है और हम 3 दिन से उपवास में हैं. आज हम भोजन करेंगे और प्रभु भोज लेंगे. तो ये 3 दिन के बाद 7 दिन रह जाते हैं. ये 7 दिन जो हैं दे आर द डेज ऑफ ऑ. ये अगले 7 दिन प्लस ये 3 दिन लोग परमेश्वर के सन्मुख बैठते हैं. ये दिन होते हैं भाइयों और बहनों तिशुबा के, तौबा के, पश्चाताप के. इन दिनों में इसराइली लोग रिफ्लेक्ट करते हैं अपने जीवन पे, इंट्रोस्पेक्शन करते हैं अपनी लाइफ की, अपने जीवन के अंदर झांकते हैं, परमेश्वर के सन्मुख बैठते हैं. ये जो दिन होते हैं हाई सब्बत होती है, योम तिरुआ. कुछ नहीं करते लोग, परमेश्वर के सन्मुख बैठते हैं, अपने जीवन को टटोलते हैं अंदर से और परमेश्वर के आत्मा को बुलाते हैं, निमंत्रण देते हैं और अपने जीवन की कमियां, घटियां, गलतियां, अपराध परमेश्वर के आगे मानते हैं और परमेश्वर की क्षमा प्राप्त करते हैं और अपना जीवन प्रभु के संग सही करते हैं. वो मानते हैं कि इन दिनों में हेवन में सुप्रीम कोर्ट खुलता है, हेवन में की जुडिशरी एक्टिव होती है. योम तिरुआ से पहले ये 10 डेज चलती है जुडिशियल प्रोसीडिंग. द कोर्ट ऑफ द किंग्स खुलते हैं, द कोर्ट ऑफ द एल्डर्स, 70 एल्डर्स खुलते हैं, द कोर्ट ऑफ द 7 स्पिरिट्स ऑफ गॉड खुलते हैं, द कोर्ट ऑफ फादर सन एंड द होली स्पिरिट, द कोर्ट ऑफ याह खुलता है और द मर्सी थ्रोन जिसके सामने हम जाते हैं. वचन में लिखा बड़े हियाब से परमेश्वर की करुणा की जगवेदी के पास, दैट्स अ कोर्ट रूम एज वेल. तो परमेश्वर लोगों के मसले स्वर्ग में सुनता है. किताबें खुलती हैं. आपकी भी एक किताब है स्वर्ग में, मेरी भी किताब है. वो स्क्रोल है, उसे खोला जाता है. हमारे सारे काम इंट्रोस्पेक्ट किए जाते हैं. एंजल सब हमारा हिसाब किताब
लेखा जोखा करते हैं। यदि किसी ने अपने जीवन में अपराध किए हों, पाप किए हों, वो प्रभु के संग ना चला हो और इन दिनों में वो पश्चाताप करे और प्रभु की शरण में आए और मन फिराए, तौबा करे, अपने आप को दीन करे, तो परमेश्वर उसके ऊपर क्षमा करता है। भाई और बहनों, ये जो फेस्टिवल है, अगर आप पढ़ेंगे इसे 23rd चैप्टर लेविटिकस में, आपको ये नहीं पता लगेगा कि इस पर्व का पर्पस क्या है। Why God asked the children of Israel to celebrate this feast? It is not made plain. This feast is shrouded in mystery. It is very deep mystery kind festival. God only wants people to take rest and blow the shofar. And the civil new year starts on this day, which we call Rosh Hashanah. Rosh Hashanah is a civil new year, but that is not the spiritual new year. The spiritual new year starts in Exodus chapter number 12, verses 1, 2, 3. जिस दिन यहोवा इसराइलियों को मिस्र से निकालता है, जिस दिन मेमने का वध किया जाता है, मेमने का खून घर की चौखट पे लगाया जाता है, ताब का चिन्ह बनाया जाता है, वो जो दिन है वो है साल का पहला दिन। प्रभु ने कहा, 12 अध्याय निर्गमन एक्सोडस की पुस्तक 3 वचन पढ़ लीजिएगा प्लीज, कोई बीच में मार्क करते जाइएगा, लिखते जाइए, दैट इज द बिगिनिंग ऑफ द बिगिनिंग मंथ ऑफ द ईयर, साल का पहला महीना है। और 13 अध्याय का 4 वचन पढ़िएगा, वहां से साल शुरू होता है, अबीब का महीना है। हालेलुया। निर्गमन 13 की 4 में, निर्गमन 12 की 1 से 3 में, ये अबीब का महीना पहला महीना, पहला दिन, और उस महीने के 10वें दिन मेमना लिया गया और 14वें दिन मेमने को कुर्बान किया गया। क्यों? क्योंकि 14वें दिन चांद पूरा होता है, फुल मून। यीशु मसीह जब क्रूस पे चढ़ाए गए, फुल मून था, इसलिए कभी सोलर इक्लिप्स नहीं लग सकता। सूर्य अस्त हो गया था ना उस दिन, अंधेरा हो गया, तो सूर्य 2 बार डूबा और 2 बार चढ़ा जब यीशु मसीह क्रूस पे चढ़ाए गए। सूर्य परमेश्वर के पारलौकिक पुत्र के क्रूस पे चढ़ने से शोकित हुआ और ढल गया। एक दिन में 2 बार चढ़ा है सूर्य उस दिन। मैंने इस पे आपको वचन दिया है बहुत ज़बरदस्त, 2-3 घंटे की शिक्षा दी है। तो खैर, मैं रैबिट ट्रेल में नहीं जाना चाहता, इसी के संग स्टिक करता हूँ। ये सिविल ईयर की बिगिनिंग है, लेकिन कोई रीज़न नहीं मिलता इसको सेलिब्रेट करने का। ये मेमोरियल है टू वेक अप, क्लैरियन कॉल टू वेक अप। परमेश्वर कहता, जागो, जाग जाओ, अपना जीवन परमेश्वर के संग से ही करो। लेकिन जागना किस लिए? वेक अप टू व्हाट? फॉर व्हाट डू वी हैव टू वेक अप? तो मैं आपको बताता हूँ, मत्ती रचित सुसमाचार उसका 25 अध्याय निकाल लीजिए। यीशु मसीह पैराबल सिखा रहे हैं, 10 कुआरियाँ हैं, 5 मूर्ख हैं, 5 बुद्धिमान हैं। उनके विषय में पहले लिख दिया है, फूलिश एंड वाइज। जो बुद्धिमान हैं उन्होंने कुप्पियों के अंदर एक्स्ट्रा तेल लिया है, हालेलुया। उनके पास जैतून का तेल है एक्स्ट्रा कुप्पियों में, और वो कुप्पियों में तेल भर के दूल्हा से मिलने गई हैं। लेकिन मूर्ख जो हैं वो कुप्पियों में तेल भर के एक्स्ट्रा लेके नहीं गई। जो मूर्ख हैं वो सोच रही हैं कि वो दूल्हा को ग्रेंटेड ले रही हैं कि दूल्हा विल शो अप, ब्राइडग्रूम विल शो अप, विल गो विद हिम। लेकिन जो वाइज हैं वो पूरी प्रेपरेशन के साथ गई हैं कि अगर दूल्हा डिले करेगा तो हमारे पास तेल चाहिए। तेल रोशनी पैदा करता है, ये तेल पवित्र आत्मा की हजूरी है। पवित्र आत्मा की हजूरी का तेल आपके अंदर रोशनी पैदा करेगा। आपके अंदर रोशनी चाहिए, केवल बाहरी अडंबर नहीं चाहिए, बाहरी नाम नहीं चाहिए, बाहरी दिखावा नहीं चाहिए। गॉड इज़ नॉट लुकिंग एट योर एक्सटीरियर, गॉड इज इंटरेस्टेड इन योर इंटीरियर। गॉड वॉन्ट्स टू सी द लाइट बर्निंग इनसाइड। ही सेड यू आर द लाइट ऑफ द वर्ल्ड, फर्स्ट ही सेड आई एम द लाइट ऑफ द वर्ल्ड, देन ही सेड यू आर द लाइट ऑफ द वर्ल्ड। आप जगत की ज्योति हो, आपके अंदर मसीह की ज्योत धधकनी चाहिए। हालेलुया। आपको मालूम हमारे जीवन का अल्टीमेट सारांश क्या है? मसीह की रोशनी का हमारे अंदर जलना।
मसीह के चिराग बन के जगत में हमें जलना है, और ये तेल सप्लाई होता है पवित्र आत्मा के द्वारा। और ये तेल क्या लिखा था मैंने आपको, मनोरा जो सात दीपक जलते हैं उसमें संदेश दिया था कि प्रभु ने कहा था सुबह भी तेल डालना और इसे साफ करना, मनोरा को, ऐसे जो सात चिराग जलते हैं, और शाम को भी तेल डालना और इसे साफ करना। अर्थात आपका जीवन प्रार्थना के द्वारा विश्वास से प्रभु के संग जुड़ा होना चाहिए, हर दिन सुबह शाम पूरे दिन के बीच में और रात के मध्य में। संडे की क्रिश्चियनिटी नहीं चलेगी, गुड फ्राइडे ईस्टर वाली क्रिश्चियनिटी नहीं चलेगी। ज्योत रोशनी जो प्रभु बताते हैं कि जो मूर्ख थी और जो बुद्धिमान थी दोनों सो गई क्योंकि दूल्हा ने आने में विलंब किया। अब ये बहुत गहरी बात है, द ब्राइड ग्रूम डिलेड, ही डिलेड इन हिज कमिंग, 10 की 10 हो गई। लेकिन क्या हुआ, पढ़िएगा आप वचन, मत्ती रचित सुसमाचार 25:6, Matthew 25:6, वहां पे लिखा एट midnight देर वॉज अ ग्रेट क्राई, आधी रात को बहुत ज्यादा चिल्लाहट का स्वर हुआ, बहुत शोर हुआ आधी रात को कि दूल्हा आ गया है। देर वॉज अ ग्रेट क्राई, शाउट, देर वॉज अ शाउट, जोर से शाउट हुई रात को। आपको मालूम उसके लिए हिब्रू वर्ड क्या है शाउट के लिए, थिरुआ, थिरुआ। ये जो पर्व है इसका नाम है योम थिरुआ, ब्लास्ट का पर्व, तुरी की ब्लास्ट हुई कि दूल्हा आ गया है। कब तुरी फूकी जाती है, जब दूल्हा आता है, राजा आता है, तब तुरी फूकी जाती है। मत्ती 25:6 में लिखा ब्लास्ट हुई, एंड द हिब्रू वर्ड इज थिरुआ व्हिच मींस तुरी की ब्लास्ट की गई, ये योम थिरुआ है, और थिरुआ अर्थात ये ब्लास्ट की गई। दूल्हा आ रहा है, ये दूल्हा की आमद का पर्व है, ब्लास्ट हुई आधी रात को कि दूल्हा आ गया। तो क्या हुआ, जिनके पास एक्स्ट्रा तेल है उन्होंने अपनी बत्तियों को ट्रिम किया, ट्रिम करना पड़ेगा आपको आपकी बत्तियां, और कुपियों में तेल डाल लिया। अपनी कुपियों में तेल भरो, यीशु बादलों पे आने वाला है, हो तैयार अब देर ना करो, नरसिंह अब बजने वाला है, हो बेदार सब रूह से भरो, लहू वचन से है धोया उसने, लहू वचन से है धोया उसने, ताज जलाली पहनाया उसने, ताज जलाली पहनाया उसने, अपनी कुपियों में तेल भरो, अपनी कुपियों में तेल भरो। वो आ रहा है बादलों पे, तो दूल्हा आ गया, योम तिरुआ हुआ, ब्लास्ट हुई इसकी कि दूल्हा आ गया। और जब दूल्हा आया तो 5 कुआरियों वो ज्योति से भरी थी, दमक रही थी तेज से, और दूसरी 5 कुआरियां अंधकार में थी। तो दूल्हा किसे ले गया, जो ज्योतिमान थी, 5 कुआरियां, और 5 छुट गई। तो ये योम तिरुआ जो है ये कलीसिया के उठाए जाने का पर्व है, मैं अभी आपको बताऊंगा और गहरी बातें। तो मत्ती 25:13 में क्या लिखा है, मत्ती 25:13 में लिखा है देयरफॉर स्टे अलर्ट, सावधान रहो, फॉर यू डू नॉट नो एट व्हाट आवर द ब्राइड ग्रूम विल कम, दूल्हा कब आएगा। तेल भर के रखो और ज्योति जलनी चाहिए, पाप में जीवन मत गुजारो। अगर आप पाप में, हरामकारी में, जनाकारी में, गंदे कामों में, शरीर की वासना में जीवन गुजार रहे हो, अभी तौबा कर लो मेरे भाई, मेरी बहन तौबा कर लो, आप छुट जाओगे, आप नहीं जाओगे। प्रेरित पौलुस कहता है ऐसे काम करने वाले, लुचपुना, गंदे काम, जादूगरी, टूना, मूर्ति पूजा, व्यभिचार, वासना, गंदी दुर्वासना, गंदे शब्द बोलने वाले, बुराई करने वाले, कलाम में लिखा हत्या करने वाले, निंदा करने वाले, दीज फोक्स विल नेवर एंटर द किंगडम ऑफ गॉड। पॉल सेज, पहले कह रहा है, कहता है मैंने तुम्हें पहले बता दिया कि ऐसे लोग स्वर्ग के राज्य में नहीं जाएंगे। तो अलर्ट हो जाओ,
ये वेकअप कॉल है योम थिरुआ, तुरियों का जो पर्व है. क्यों? क्योंकि फॉर यू डू नॉट नो द डे और द आवर, दिन और घड़ी को नहीं जानते. ये यीशु मसीह ने कहा ना. अब सुनिए, योम तिरुआ है क्या? योम तिरुआ इज एक्चुअली द फीस्ट ऑफ विच इट इज सेड नो वन नोज द डे और द आवर. जब यीशु मसीह कह रहा ना उस घड़ी को और उस दिन को कोई नहीं जानता, यीशु मसीह इस पर्व की बात कर रहा है, योम तिरुआ. ये एक ऐसा पारलौकिक पर्व है भाई और बहनों. इट इज कॉल्ड, ज्यूइश पीपल कॉल इट अ हिडन डे. इन हिब्रू दे कॉल इट योम हकिस. योम हकिस, द हिडन डे, द डे दैट इट श्राउडेड इन मिस्ट्री. क्यों ये हिडन डे है, क्यों योम हकिस है? क्योंकि ये दिन शुरू होता है न्यू मून से, अमावस के बाद, जब चांद पूरा खत्म हो जाता है और अगले दिन नन्ना सा चांद निकलता है, नेल की तरह क्रेसेंट, उस दिन ये शुरू होता है. और आपको मालूम, जो पहला चांद होता है वो अक्सर 95% टाइम दिखाई नहीं देता, यू कैन डिटेक्ट. और आपको मालूम, ये छोटा सा क्रेसेंट आपको सेकंड डे दिखता है, नेक्स्ट डे. इसलिए ये जो पर्व है दो दिन का पर्व है, एक दिन का नहीं है. ये पर्व को कहा जाता है द लॉन्गेस्ट डे. ये 48 आवर का दिन है. यही वो दिन है जिसकी यीशु मसीह बात कर रहा है कि उस घड़ी को और उस दिन को कोई नहीं जानता. क्योंकि ये न्यू मून जब निकलता है तो आपको मालूम, इसराइल में दो लोग देखते हैं इस नए मून को, मोरिया पहाड़ पे खड़े होके, एक महायाजक और दूसरा चीफ रब्बाई. दोनों रब्बी और महायाजक देखते हैं कि मून क्रेसेंट निकला या नहीं. फर्स्ट डे नहीं निकलता, सेकेंड डे देखते हैं. 48 डेज का लंबा दिन हो जाता है. और जब वो निकलता है तब तुरियां की ब्लास्ट की जाती है. पहले भी 30 दिन की जाती है, लेकिन उस समय ब्लास्ट होती है पूरे इसराइल के अंदर तुरियों की. हालेलुया. ये लंबा दिन है, लॉन्ग डे. हालेलुया. सो टू डेज आर सेट अपार्ट टू ऑब्जर्व इट. मत्ती 25 में यही भावना लिखी गई है, लिखा वाइल द ब्राइडग्रूम डिलेड. Matthew 25, Jesus is talking about the 10 virgins. They were waiting for the arrival of the bridegroom, but the bridegroom delayed. This is the moon. You don't get to see it. First day you couldn't see it. Then the high priest and the chief rabbi went on the Mount Moriah. They looked up and there, lo and behold, they saw a little tiny moon crescent, and they were blast of the shofar. This feast is mysterious. This only begins when the first moon is sighted. And the moon delays. You can't see it on the first day. यही बात यीशु मसीह कह रहे हैं, दूल्हे ने आने में देर की. तो जो जो बुद्धिमान है वो भी सो गई, मूर्ख भी सो गई. लेकिन बुद्धिमान को एडवांटेज क्या था? उनकी कुप्पियों में तेल था. मूर्खों की कुप्पी में तेल नहीं है. ये अपोस्टेट चर्च है. 5 का मतलब 50%. 50% के पास तेल नहीं है पवित्र आत्मा का. क्योंकि पवित्र आत्मा के तेल और पवित्र आत्मा की जो इल्यूमिनेशन है, रोशनी है, उसके विषय में कोई नहीं सिखा रहा. वो तो बड़ा मीन, बड़ी बरकत, मटेरियल ब्लेसिंग, बड़ा बंगला, बड़ी गाड़ी, बड़ा रियल एस्टेट, ये देने जा रहा है, वो देने जा रहा है, ये होने, ये सिखाते हैं. यही शिक्षा है. क्योंकि वो प्रोफेसाई करेंगे ब्लेसिंग की, आपको मिलेगी, उसका कट आप हमें दोगे. सुन रहे हो? ये कलाम नहीं सिखाएंगे. हालेलुया. दूल्हा विलंब करता है तो योम तिरुआ होता है. तिरुआ ये ब्लास्ट होती है आधी रात को. ये है परब, ये जो योम तिरुआ ब्लास्ट होती कि दूल्हा आ गया. हालेलुया. अभी मैं आपको बहुत इसकी गहराई में लेके चलूँगा और आप इस मैसेज को 3-5 बार सुनना. और प्लीज़ सभी आप जितने सुन रहे हो, इसकी वॉच पार्टी करना आपने, और कम से कम 10-20 लोगों तक पहुँचाना इस कलाम को. ये बहुत इम्पोर्टेंट वचन है. ये इस सीज़न का वर्ड है जो यहोवा ने मुझे दिया है ताकि मैं आपको दूँ. तो ब्राइडग्रूम डिले करता है. इट्स अ लॉन्ग डे. इट्स योम हकीस. हिडन डे है, मिस्टीरियस डे है. हालेलुया. शाउट होती है आधी रात को, जाग जाओ, वेक अप. तो मूर्ख भी जगती तो हैं लेकिन उठाई नहीं जाती. आपको मालूम क्यों नहीं उठाई जाती? बिकॉज देयर इज नो लाइट इन देम.
There is no light of Jesus burning in them. They are apostate. They are backslidden. They have fallen in sin. They have succumbed to darkness. Satan has deceived. That's a false church. They didn't go with the bridegroom. दूल्हा पांच को ले गया 50%. दो चक्की पीसती होंगी एक जाएगी, दो बिस्तर में होंगे एक जाएगा, दो खेत में काम करते होंगे एक जाएगा. इट इज ऑलवेज ऑलवेज 50%. धोखा मत खाइएगा. प्रेरित पलूस इसी चीज को ले रहा है. ये जो योम तिरुआ जो तुरी फूकी जा रही है, देखिए मैं आपको वचन देता हूँ. चलिए मेरे साथ जल्दी से पहला कुरिन्थियों की पत्री निकाल लीजिए. पहला कुरिन्थियों उसका आप निकालिए 15 अध्याय, फर्स्ट कुरिन्थियंस चैप्टर नंबर 15. बहुत अद्भुत वचन है, ध्यान से सुनिएगा. फर्स्ट कुरिन्थियंस चैप्टर 15 वर्स नंबर 51. बहुत सारी फॉल्स टीचिंग को आज मैं डिबंक करूंगा. जो बहुत सारे लोग फॉल्स टीचिंग दे रहे हैं ना, कई टीचर फेसबुक पे फॉल्स टीचिंग सिखा रहे हैं. दिस इज द टाइम टू डिबंक देयर फॉल्स टीचिंग एंड आई विल प्रूव इट फ्रॉम द वर्ड ऑफ द लॉर्ड दैट दे आर इन ग्रेट एरर. दे आर टीचिंग अ हेरेटिकल टीचिंग. जो ये सिखा रहे हैं कि चर्च सताओं में जाएगी, फॉल्स टीचिंग है ये, हेरेटिकल टीचिंग है और ये डिमोनिक टीचिंग है. बहुत सारे लोग ये सिखा रहे हैं चर्च इज गोइंग टू गो थ्रू ट्रिबुलेशन. लेट मी शो यू द डीप मिस्ट्रीज फ्रॉम द वर्ड ऑफ द लॉर्ड. पहला कुरिन्थियों 15 अध्याय का 51 वर्स पढ़ें. प्रेरित पौलुस लिख रहा है, बिहोल्ड आई शो यू ए मिस्ट्री. देखो मैं तुम्हें एक भेद की बात सिखाता हूँ. मैंने बोला ये योम हक्कीस है, मिस्ट्री का दिन है ये, तुरी का पर्व. वी शैल नॉट ऑल स्लीप, हम सब सोएंगे नहीं, बट वी शैल ऑल बी चेंज्ड, हम सब चेंज हो जाएंगे. मेटामोर्फो वर्ड है, अंदर से ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे. मेटामोर्फिज्म, हमारी रेफर्मेशन नहीं होगी, हमारी ट्रांसफॉर्मेशन होगी. मजहब में धर्म में रेफर्मेशन होती है, लेकिन यीशु मसीह ट्रांसफॉर्म करते हैं, अंदर से बाहर की ओर बदल देते हैं. जीसस वर्क्स इनसाइड आउट, रिलीजन वर्क्स आउटसाइड इन. यीशु मसीह ने कहा तुम कटोरे को बाहर से धोते हो लेकिन अंदर गंदा है, कब्र को बाहर से चूना फेरते हो अंदर गली सड़ी हड्डियां हैं. यीशु मसीह अंदर से बाहर को बदलता है. तो ये कहता है, प्रभु का दास कहता है, हम सब बदल जाएंगे इन ए मोमेंट. इन ए मोमेंट दो बातें कह रहा है प्रेरित पौलुस, इन ए मोमेंट, इन द ट्विंकलिंग ऑफ एन आई. अब हिंदी की बाइबल में ये सही अनुवाद नहीं किया गया, लेकिन मैं बताता हूँ इसमें बहुत बड़ी मिस्ट्री है, बहुत गहरा भेद है. वर्स नंबर 52 में प्रेरित पौलुस दो वर्ड इस्तेमाल करता है, दो डिस्टिंक्ट वर्ड. एक ग्रीक वर्ड है, दूसरा हिब्रू ईडियम है. प्रेरित पौलुस कहता है इन ए मोमेंट. तो आपको मालूम मोमेंट के लिए ग्रीक वर्ड है अटोमोस, ATOMOS, अटोमोस. अब देखिए आज से 2000 साल पहले ऑटम के विषय में विज्ञान ने ढूंढा नहीं था. 18th century में ढूंढा गया ऑटम, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, आज से 200 साल पहले. लेकिन प्रेरित पौलुस ये वर्ड यूज कर रहा है आज से 2000 साल पहले. अवश्य पवित्र आत्मा ने, ग्रीक फिलोसोफर्स को कोई इसका इलम होगा, वहां से ग्रीक वर्ड लिया प्रेरित पौलुस ने अटोमस, और उसे प्रेरित पौलुस यहां यूज कर रहा है आज से 2000 साल पहले, जबकि विज्ञान ऑटम को, न्यूट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को, प्रोटॉन को 18th century में ढूंढते आज से 200 साल पहले. तो ये जो अटोमस है ये क्या है? ये नैनो सेकेंड है. ये समय की वो यूनिट है जिसे काटा नहीं जा सकता. नैनो सेकेंड में भी ये 1 सेकेंड का 1000वां हिस्सा है. कल्पना करें 1 सेकेंड कितनी जल्दी होता है, 1 सेकेंड के 1000 पार्ट कर दिए जाएं. तो प्रेरित पौलुस प्रभु का दास लिख रहा है, कमिंग ऑफ जीसस इज गोइंग टू बी वेरी सडन, वेरी क्विक, इट विल टेक पीपल बाय सरप्राइज, इट विल बी विदाउट एनी नोटिस, देयर विल बी नो प्रायर नोटिस. परमेश्वर आपको पहले नोटिस नहीं देगा जब मसीह यीशु की आमद होगी. इट विल बी सडन, इट विल बी क्विक, इन ए नैनो सेकेंड, 1000 पार्ट ऑफ अ सेकेंड, चर्च इज गॉन. सो वट यू हैव टू डू, अबाइड इन जीसस एट ऑल टाइम्स. 2 Timothy 4:8 पढ़ लीजिएगा, Hebrews 9:28 पढ़िएगा, 1 John 2:28 पढ़िएगा. यीशु मसीह में सटे रहिए, अंगूरों की बेल में सटे रहिए, जैतून के वृक्ष में बने रहिए. हालेलुया, जो बने रहेंगे वो उठाए जाएंगे. हालेलुया. तो प्रेरित पौलुस पहला वर्ड यूज करता है अटोमस, जो समय की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है. लेकिन आपको मालूम दूसरा वर्ड कौन सा यूज करता है प्रेरित पौलुस, वो मैं अभी आपको बताता हूं. लेकिन पहले मैं एक और वचन आपको देना चाहता हूं, 1 Thessalonians 16:17.
पढ़िए अद्भुत वचन, ये पहला कुरिन्थियों 15 अध्याय का 52nd वर्स। मैं आपको अभी उसका सेकंड पार्ट बाद में बताता हूँ, लेकिन मैं पहले आपको लेके जाना चाहता हूँ थिस्सलुनीकियों की पत्री, फर्स्ट थिस्सलुनीकियंस, पहला थिस्सलुनीकियों, हालेलुया, और उसका 4 अध्याय और उसका 16 वचन और 17 वचन सुने। प्रेरित पौलुस क्या लिखता है, पहला थिस्सलुनीकियों 4:16, फॉर द लॉर्ड हिमसेल्फ शैल डिसेंड फ्रॉम हेवन विद अ शाउट। प्रभु कैसे स्वर्ग से उतरेगा, शाउट क्या वर्ड है, तिरुआ, तिरुआ की साउंड के साथ स्वर्ग से उतरेगा प्रभु यीशु मसीह, वही वर्ड है तिरुआ जो हम पढ़ रहे हैं योम तिरुआ, तुरियों का पर्व है आज, विद अ शाउट, विद द वॉइस ऑफ द आर्कएंजल, प्रधान दूत की आवाज के साथ, एंड विद द ट्रम्प ऑफ गॉड, ये ट्रम्प नहीं होगी छोटी सी, यहोवा की ट्रम्पेट बजाई जाएगी, उसे ज्यूइश लोग कहते हैं ईल, ई ई एल, ईल। और आपको मालूम ज्यूइश बुक्स में क्या लिखा है कि वो 10,000 किलोमीटर लंबी है, उसे जब प्रधान दूत ब्लो करेगा उसके अंदर से जो साउंड निकलेगी वो यूनिवर्स को रिवर्बरेट करेगी, पूरी दुनिया रेजोनेट होगी, पृथ्वी का एक एक कण रेजोनेट होगा, एक एक स्टोन, पत्थर, रॉक, चट्टाने, पहाड़ रेजोनेट होंगे, समुद्रों के पानी रेजोनेट होने लग पड़ेंगे, पेड़ पौधे वृक्ष रेजोनेट होंगे, पृथ्वी पर रहने वाला हर प्राणी रेजोनेट होगा, और जो मुर्दे मर गए प्रभु में, जला दिए गए राख बन गए, दबा दिए गए खाक बन गए, आकाश के परिंदे उनकी देहों को खा गए या समुंदर के अंदर उनकी देहें गल गई, क्या होगा, वो ईल तुरही फूके जाने से महादूत की, उनका वजूद, उनका मैटर, उनका सब्सटेंस वापस आके खड़ा हो जाएगा, वो साउंड सारे सब्सटेंस को वापस खींच लाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में जी उठेंगे, लिखा इन द डेड इन क्राइस्ट शैल राइज फर्स्ट, मुर्दे जी उठेंगे मसीह में पहले, फिर लिखा 17 वचन में, देन वी विच आर अलाइव, हम जो जीवित हैं एंड रिमेन और जिंदा रहेंगे, वी शैल बी कॉट अप टूगेदर विद देम, उनके संग ही हवा में उठा लीजिए, पहल उनको मिलेगी जो सो गए प्रभु में, कब्रों में अविनाशी दशा में मुर्दे जी उठेंगे, करके करोड़ों अरबों लोग जलाली देह पहन के हवा में उड़ जाएंगे, हम नैनो सेकंड में उनके साथ क्या होंगे, लिखा है कॉट अप इन द एयर, हार पैजो ग्रीक वर्ड है, हार पैजो का मतलब आप जानते क्या है, जैसे ईगल आता है ऊपर से और सांप को झपट्टा मार के उड़ा के ले जाता है ऊपर, हारपेजो का मतलब है झपट्टा मार के परमेश्वर आपको उठा लेगा, इससे पहले कि पृथ्वी के ऊपर सताव आए, 7 साल का शैतान का राज्य आए, पृथ्वी के ऊपर परमेश्वर का क्रोध के कटोरे उंडेले जाएं, उससे पहले दूल्हा अपनी दुल्हन को ले जाएगा, दूल्हा अपनी दुल्हन को सताव में नहीं भेजेगा इसलिए कि उसकी दुल्हन शुद्ध हो जाए, ये बिल्कुल फॉल्स टीचिंग है, झूठी शिक्षा है इन लोगों की जो ये देते हैं, फेसबुक पे बहुत लोग दे रहे हैं कि कलीसिया सताव से गुजरेगी, मैं आपको पूरा इब्रानी पर्सपेक्टिव बताऊंगा आज, यूनानी पर्सपेक्टिव बताऊंगा आज, लैटिन में, हिब्रू में, ग्रीक में, अर्ली चर्च फादर जो थे वो मानते थे, पहली कलीसिया मानती थी, प्रेरित मानते थे कि सताव से पहले हम उठाए जाएंगे, पुराने नियम के संत सताव में जाने को जेकब्स ट्रबल बोलते हैं, यकूब की पीड़ा, इसराइल पीड़ा में से गुजरेगा, मेमने की दुल्हन नहीं, ये जो शिक्षा दे रहे हैं ना कई लोग, ये झूठी शिक्षा दे रहे हैं, यहां पे लिखा हार पैजो होगा, हम उठा लिए जाएंगे, खतरा, ये जो हार पैजो वर्ड का मतलब होता है खतरे के आने से पहले उठा लिए जाना, जब ग्रीक से रोमन कैथोलिक चर्च ने लैटिन में ट्रांसलेट किया, उसे वलगेट बोलते हैं, वलगेट, वलगेट के अंदर ये जो वर्ड है हार पैजो, वो वर्ड है रापेरे, रापेरे से हमारा वर्ड निकला है रैप्चर, कई लोग कहते हैं ये रैप्चर कहाँ बाइबल में है, मेरे भाई तुझे पता नहीं है, ग्रीक वर्ड है हारपेजो, हारपेजो को ट्रांसलेट किया गया लैटिन में, वलगेट में, तो वो वर्ड है रापेरे, रापेरे से वर्ड निकला है रैप्चर, हालेलुया, ये जे एन डार्वी की टीचिंग नहीं है, ये अर्ली चर्च से चली आई है तालीम, इसको धूमिल करने की कोशिश की स्कॉलर्स ने, लोगों ने, अभी पृथ्वी के ऊपर बहुत दुख, मुसीबत, परेशानियाँ, वायरसेस आ रहे हैं, तो लोग सोच रहे हैं शायद हम सताओं में जा रहे हैं, कुछ लोग सोच रहे हैं शायद मोहरें टूट गई हैं और सताओ के अंदर हम ऑलरेडी जा चुके हैं, ये गलत है, ये सच्ची शिक्षा नहीं है, अभी तो जच्चा की पीड़ाओं का आरंभ मात्र हुआ है, हालेलुया, वचन के संग रहिएगा,
तो वचन में लिखा है हम हारपेजो होगा, रापेरे होगा, टू मीट द लॉर्ड इन द एयर। हम कहाँ मिलेंगे प्रभु को? हवा में। यीशु मसीह जमीन पे नहीं आएगा, ध्यान रखिए, मैं अभी आपको बताऊंगा ये भेद। यीशु मसीह आधा रास्ता तय करेगा, आधा रास्ता आपको करना पड़ेगा। आधा रास्ता तय करने की कोई जरूरत चाहिए आपके अंदर? आपको मालूम कौन आपको आधा रास्ता तय करवाएगा? परमेश्वर का तेज जो आपके अंदर जलता है, पवित्र आत्मा की सामर जो आपके अंदर वास करती है, यीशु मसीह के लहू की कुदरत जिसने आपको लपेट के रखा है, अगर वो होंगे, अगर जिंदा कलाम आपके अंदर बसता होगा तो आप हवा में उड़ जाएंगे, वरना नहीं। हालेलुया। आपको मालूम फॉल्स टीचिंग क्या है? ये जो प्रेरित पौलुस वर्ड बताता है ना, यहाँ पे जो वर्ड है द ट्रम्प ऑफ गॉड, 16 वचन में, पहला थिस्सलुनीकियों 4:16, इसमें लिखा द ट्रम्प ऑफ गॉड। ये तुरियां तो जमीनी हैं, एक तुरी यहोवा की है। एंड यू नो हु विल साउंड दैट शोफार? देयर इज अ ट्रम्प ऑफ गॉड विच इज इन हेवन। दिस इज कॉल्ड ईल, ईल, एंड द ज्यूज से दैट दिस इज 10,000 किलोमीटर लॉन्ग, एंड दैट शोफार will be blown by the Archangel Michael. And as the Archangel Michael blows it, puts his breath in it, it causes a mighty, gigantic blast that the whole universe reverberates with the sound of the blast. Everything in the universe begins to shake and resonate with the sound of the trump. And that sound of the trump brings back the dead wherever they are. If they were buried, they became the dust. If they were burnt, they became the ashes. If the fowls of the air ate them, if the animals devoured them, if their bodies deteriorated in the oceans, the matter will come back as Michael the Archangel sounds the blast in the trumpet of God in a nanosecond, Paul says. Atomos is the word that Paul uses. In an atomos. And the second word is in a twinkling of an eye. I will tell you about twinkling of an eye. I am just telling you about atomos, a nanosecond. Atomos is a nanosecond. Paul wrote it 2,000 years ago, whereas the science discovered it only 200 years back. In the 18th century, quantum physicists found about nanosecond. Hallelujah. Holy Spirit is way ahead. Couple millennia ahead of the scientists of the earth. Hallelujah. तो ये blast होगा तो मुर्दे जी उठेंगे, hallelujah. और ये जो trump of God है, hallelujah. Shofar, आपको मालूम ये last है trump, last trump. यहां पे जो लिखा trump of God, आपको मालूम इसके लिए Hebrew word क्या है? What is the Hebrew word for this? The Jews call it tikia gadola. Tikia gadola. Say after me, Tikia Gadola. This is the last trump. And this is the trump of God. And you know, the false teaching that has emerged in last few decades that teaches that the church will go through tribulation, that false teaching, you know how they corroborate that false teaching? They connect this trump. Ye jo पहला थिस्सलुनीकियों 4:16 के अंदर जो ट्रंप ऑफ गॉड है, इसको आपको मालूम किसके संग जोड़ते हैं? प्रकाशित वाक्य के अंदर जो 7 तुरियां हैं, वो ये सिखाते हैं कि प्रकाशित वाक्य में 7 तुरियां हैं, वो फूकी जाती हैं। जब 7वीं तुरी फूकी जाती है तो मिस्ट्री ऑफ गॉड फिनिश होती है, और 7वीं तुरी फूके जाने के बाद कलीसिया उठाई जाएगी। भाई और बहनों, ये फॉल्स टीचिंग है, एब्सोल्युटली फॉल्स टीचिंग है। ये जो टकिया गडोला है, इसका प्रकाशित वाक्य की 7 तुरियों के संग कोई लेना देना नहीं है। ये टकिया गडोला जो है, लास्ट ट्रम्प ऑफ गॉड, ये वेकअप कॉल है, ये शोफार की ब्लास्ट है दुल्हन के लिए, ये दूल्हा के आमद की, दूल्हा के आमद की अपनी दुल्हन को लेने के लिए उसकी घोषणा करती है। प्रकाशित वाक्य की 7 जो तुरियां हैं, ट्रम्पेट हैं, वो जजमेंट की 7 तुरियां हैं, वो वेकअप कॉल की नहीं है। उसके संग अटैच करते हैं ये फॉल्स टीचिंग देने वाले कि कलीसिया सताओं में से गुजरेगी,
भाई और बहनों, कलीसिया सताव में नहीं जाएगी, दूल्हा कलीसिया को उठा लेगा। ये जो आखिरी तुरी है, जो यहाँ पे प्रेरित पलूस लिख रहा है, ट्रम्प ऑफ गॉड, लास्ट आखिरी तुरी, इसके संगी हारपेजो होगा, रापेरे होगा, रैप्चर होगा, कलीसिया उठा ली जाएगी, हम जलाली देह पहनेंगे, मुर्दे विनाशी दशा में जी उठेंगे। ये जजमेंट की तुरी नहीं है। प्रकाशित वाक्य की सात तुरियों का सेट अलग है, वो जजमेंट के शोफार्स हैं। ये वेकअप, ये दूल्हा की आमद की तुरी है। इट इज अ वेकअप कॉल, राइज, द ब्राइड ग्रूम इज कम। रेवलेशन की तुरियां जजमेंट की तुरियां हैं, वो सात तुरियां हैं, सात की सीरीज की। ये थिकिया गडोला है, हालेलुया। ये दूल्हा की आमद की तुरी है। आपको मालूम, जब प्रेरित पौलुस कुरिन्थियों को ये पत्री लिख रहा है, Perhaps 52 AD में, उस समय अभी यूहन्ना को रेवलेशन की बुक मिली नहीं है। यूहन्ना को रेवलेशन की बुक 98 AD में मिली है। अभी प्रकाशित वाक्य की सात तुरियों का रेवलेशन तो आया ही नहीं मेरे भाई। तो तू इन इस तुरी को, ट्रम्प ऑफ गॉड को, रेवलेशन की सात तुरियों से कैसे जोड़ रहा है? अभी यूहन्ना को ये रेवलेशन मिला ही नहीं है। ये जो तुरी है, आखिरी तुरी, जो प्रधान दूत मिकाएल फूकेगा, हालेलुया, ये तुरी है दूल्हा की आमद की। अभी यूहन्ना को ये तुरियां नहीं मिली, अभी यूहन्ना को ये प्रकाश मिला है, वो सेपरेट तुरियां। साथ कुछ लोग कहते हैं सातवीं तुरी फूकी जाएगी तब कलीसिया उठाई जाएगी, दैट इज अ फॉल्स टीचिंग, हालेलुया। दैट इज द टीचिंग ऑफ द पोस्ट ट्रिब पीपल। यू नो देयर इज अ डॉक्ट्रिन कॉल्ड पोस्ट ट्रिब, व्हिच मींस चर्च इज गोइंग टू गो थ्रू द ट्रिबुलेशन, एंड देयर इज अ टीचिंग दैट इज प्री ट्रिब, सताव से पहले उठाए जाएंगे, एंड देयर इज अनदर टीचिंग कॉल्ड मिड ट्रिब, सताव के बीच में से उठा लिए जाएंगे 1260 दिन गुजरने के बाद, 3.5 साल के बाद। सुनिए, ये सच्ची शिक्षा है, ये हमारी धन्य आशा है कि हमारा दूल्हा हमें लेने आ रहा है, वो हमें एस्केप करके ले जाएगा। तो आज मैं आपको बता रहा हूँ, ये तुरी है तकिया गडोला, ये जजमेंट की तुरी नहीं है, हालेलुया। तो बाइबल बताती है कि हम उठा लिए जाएंगे। और दूसरी सबसे जबरदस्त बात अब मैं आपको बताता हूँ, संत पौलुस पहला कुरिन्थियों के 15 अध्याय के 52 वर्स में लिखता है दो बातें। पहली लिखता है इन अ मोमेंट, जो ग्रीक वर्ड है, जिसका मतलब है अटोमस, नैनो सेकंड में ये काम हो जाएगा, सेकंड के परहैप्स द 1000th part ऑफ अ सेकंड, इन दैट टाइम दिस विल हैपन, हालेलुया, सो क्विक, सो रैपिड। और दूसरी बात प्रेरित पौलुस कहता है ट्विंकलिंग ऑफ एन आई। आपको मालूम, ट्विंकलिंग ऑफ एन आई, पलक झपकते, इसका मतलब क्या है? ये दो डिफरेंट बातें हैं यहाँ पे। एक है अटोमस, जिसका मतलब है मोमेंट, सबसे छोटी यूनिट समय की। दूसरा है ट्विंकलिंग ऑफ एन आई। ट्विंकलिंग ऑफ एन आई एक हिब्रू ईडियम है, एक कहावत है, एक इब्रानी मुहावरा है। आपको मालूम इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है इट कैन हैपन इवन ट्वाइलाइट, इट कैन हैपन एट इवन ट्वाइलाइट। ट्वाइलाइट समझते हैं, जब दिन और रात का मेल होता है, जिसे गोधूली का समय कहा गया हिंदी की बाइबल में। एक्सोडस चैप्टर नंबर 12 और 13 में ये वर्ड आया ट्वाइलाइट, गोधूली का, जब दिन और रात का मेल होता है। ट्विंकलिंग ऑफ एन आई का मतलब ये है ट्वाइलाइट। अगर आप पढ़ेंगे उत्पत्ति की पुस्तक जेनेसिस चैप्टर नंबर 24, मैं एक वचन देना चाहता हूँ, उत्पत्ति जेनेसिस चैप्टर नंबर 24, उत्पत्ति का 24 निकालिए जल्दी से, जेनेसिस 24, और मैं आपके लिए पढ़ूंगा वर्स नंबर 62। जेनेसिस 24 मैं आपके लिए पढ़ता हूँ 61 एंड 62। एंड रिबेका अरोज एंड हर डैमसेल्स and they rode upon the camel and followed the man, and the servant took Rebecca and went his way. Rebecca, हमारी माता, अपने पति दूल्हा इसहाक के घर आ रही है। देखिए ध्यान से, अब कितनी गहरी बात इधर यहाँ पे छिपी है। दुल्हन हमारी माता Rebecca हमारे पिता इसहाक से मिलने के लिए आ रही है। तो क्या लिखा है यहाँ पे? यहाँ पे लिखा है कैमल्स के ऊपर राइड करके रस्ते में, और अली मलक जो एलियाजर वो संग में आ रहा है।
एलियाजर होली स्पिरिट का रूप है, वो दुल्हन को लेते आ रहा है आधा रास्ता तय करते। हालेलुया, एलियाजर होली स्पिरिट है, होली स्पिरिट का रूप है जो दुल्हन को ढूंढने जाता है और दुल्हन को ला के किसके हवाले करता है, दूल्हा के। तो दुल्हन आ रही है और 62 वचन में पढ़े, एंड आइजक केम फ्रॉम द वे ऑफ द वेल। कहाँ था इसहाक? कुएं के पास, कुएं के रास्ते से इसहाक आया। वेल, लाही हर रोई, लाही हर रोई, बेर लखर रोई भी कहते हैं इसे, बेर लखर रोई। वहाँ से चलता है, उधर से दुल्हन आ रही है, इधर से दूल्हा अपने पिता के घर को छोड़ देता है और दुल्हन से मिलाप करने जाता है। हालेलुया, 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 हालेलुया। मेरे अंदर एक गीत गूंजने लगा, मैं उसे पूरा स्मरण नहीं कर पा रहा हूँ। मसीहा आ रहे हैं, सितारों जागते रहना, हवा में होगा ये मिलन, पर ऐ नज़ारों जागते रहना। दूल्हा दूल्हे का मिलन हवा में होगा। तो इधर से इसहाक चल पड़ा है, उधर से दुल्हन चल पड़ी है। अब पढ़ें, लिखा है द वे ऑफ वेल ला हाई रोई फॉर ही ड्वेल्ट इन द साउथ कंट्री। आइजक वेंट आउट टू मेडिटेट इन द फील्ड एट इवन टाइड। इसहाक क्या करने गया था? मेडिटेशन करने। शायद स्क्रोल होगा उसके हाथ में किसी पुस्तक का, शायद उस समय लिखी भी नहीं गई थी कोई, वो आराधना करने के लिए यहोवा की शरण में गया था और उसी समय उसकी दुल्हन आ रही है। शायद हमारा दूल्हा किसी मेडिटेशन के काम में होगा जब वो अपनी दुल्हन को रिसीव करेगा। तो दूल्हा इसहाक अपने पिता के घर को छोड़ता है और अपनी दुल्हन को लेने जाता है। ही लीव्स हिज फादर्स प्रेजेंस टू ब्रिंग हिज ब्राइड, ही गोज हाफ वे, ब्राइड कम्स हाफ वे। दूल्हा आधा सफ़र करता है, दुल्हन आधा सफ़र करती है। यहाँ पे क्या लिखा है? यहाँ पे लिखा है टू बेंट टू मेडिटेट इन द फील्ड एट इवन टाइड। ट्वाइलाइट के समय गया वो, ट्वाइलाइट, ट्वाइलाइट समझते हैं, जब दिन और रात मिलते हैं। ट्विंकलिंग ऑफ एन आई का मतलब ये होता है, यहाँ पे ये पहली बार वर्ड आया। एंड ही लिफ्टेड अप हिज आईज एंड सॉ एंड बिहोल्ड द कैमल्स वर कमिंग। उसने अपनी आँख उठा के देखा, वो चला गया आधा रास्ता, उसकी दुल्हन आ रही है। हमारा दूल्हा अपने पिता के घर को छोड़ के आएगा हमें लेने और अपने पिता के घर में अपनी दुल्हन लेके चला जाएगा। हालेलुया, इन अ ट्विंकलिंग ऑफ एन आई, इवन एट ट्वाइलाइट, इवन एट। आपको मालूम रेवलेशन के अंदर कितनी अद्भुत बात है? प्रकाशित वाक्य अगर आप पढ़ेंगे, प्रकाशित वाक्य के पहले तीन जो अध्याय हैं, पहले अध्याय में यीशु मसीह प्रकट होते हैं। यूहन्ना देखता जलाली यीशु मसीह को, अद्भुत पारलौकिक यीशु है। भाई और बहनों, यीशु मसीह का जो चेहरा है ना रेवलेशन चैप्टर नंबर 1 में, उसे कोई पेंटर बना नहीं सकता। ऐसे जलाली यीशु मसीह का दर्शन यूहन्ना करता और मुर्दा होकर उसके कदमों पर गिर जाता है। यीशु मसीह उसे उठाता और कहता, देख मैं अल्फा और ओमेगा हूँ, मैं ही आदि और अंत हूँ, मैं अद्वैत परमेश्वर का अजन्मा पुत्र हूँ, सृष्टि में पहलौठा हूँ। देख मैंने मृत्यु को, अधोलोक को हराया और पाताल और मृत्यु की कुंजियाँ मेरे हाथ है। मैं सृष्टि का सृष्टा और परमेश्वर के ब्रह्मांड का मूल हूँ। हालेलुया, डर मत, मैं मर गया था, अब मैं जीवित हूँ। वो महाप्रतापी दूल्हा यूहन्ना को खड़ा करता है। यीशु मसीह का पारलौकिक दर्शन यूहन्ना देखता है और वो कहाँ घूम फिर रहा है दूल्हा? क्षमादानों के बीच में। ये क्षमादान क्या हैं? सात चिराग जहाँ जलते हैं, ये है सच्ची कलीसिया जहाँ रोशनी जल रही है। ये जो सेवन स्पिरिट्स हैं, ये सेवन आर्क एंजल्स हैं जो रेवलेशन में आपको दिखेंगे, सेवन आर्क एंजल्स। ये यहोवा का जलाल है, सेवन मैनिफेस्टेशन ऑफ गॉड्स ग्लोरी। हालेलुया, जहाँ सच्ची कलीसिया है वहाँ पे ये सात एंजेलिक होस्ट हैं। ये सेवन फोल्ड एनॉइंटिंग है सच्ची कलीसिया के अंदर, और सच्ची कलीसिया के अंदर कौन खड़ा है? यीशु मसीह खुद खड़ा है। हालेलुया, सच्ची कलीसिया के अंदर। कोई कह रहा है प्लीज स्पीक अ लिटल लाउडर, आपको सुनाई नहीं दे रहा क्या? प्लीज बताइए, बताइए मुझे। यीशु मसीह खुद खड़ा है क्षमादानों के बीच में, और फिर सेकंड चैप्टर में यीशु मसीह चिट्ठियां लिखवाते हैं, सेकंड थर्ड चैप्टर में सात कलीसियाओं को।
आपको मालूम डांट पड़ती है ज़्यादा कलीसियाओं को, वो सही नहीं है। और आखिरी कलीसिया कौन है? लौदिकिया। आप और मैं, हम हैं लौदिकिया की कलीसिया, जिसे प्रभु कहता है तू ना गर्म है ना ठंडा है। मैंने लौदिकिया की कलीसिया पे 3 घंटे की शिक्षा दी है मार्च के मंथ में, मार्च और अप्रैल में, देखिएगा वो वीडियोस। भाई और बहनों, ये बहुत अद्भुत और अनमोल शिक्षा है जो मैं आपको दे रहा हूँ, बहुत अनमोल, और ये आपको मिलेगी नहीं। इसे अपने अंदर रखिए इस शिक्षा को, और दूसरों तक पहुँचाइए। अब ये आपका दायित्व है, इस सच्ची शिक्षा को दूसरों तक पहुँचाना और इस सच्ची शिक्षा के अनुरूप जीवन जीना। तो थर्ड चैप्टर की आखिरी आयत आपको मालूम क्या है? यीशु मसीह कहता है जिसके कान हो वो सुन ले कि आत्मा कलीसिया से क्या कहता है। जिसके कान हो वो सुन ले। लोग सुनते नहीं हैं। यू मे हियर बट यू मे नॉट लिसन, यू मे हियर बट यू मे नॉट लिसन। यीशु ने कहा सुनते हुए सुनेंगे नहीं, देखते हुए वो देखेंगे नहीं। शैतान ऐसी गफलत लोगों के ऊपर डालता है। प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय के आखिरी वचन तक कलीसिया जमीन पे है। अब प्रकाशित वाक्य 4 अध्याय का पहला वचन मैं आपको पढ़वाना चाहता हूँ। मैंने इस पे भी आपको शिक्षा दी है, लेकिन मैं ये वचन आपको देना चाहता हूँ, प्रकाशित वाक्य और उसका 4 अध्याय, और मैं चाहता हूँ उसका पहला वचन पढ़ें। रेवलेशन, आप लोगों ने आयतें लिखी नहीं, मैं आपको बार बार कहता हूँ कि आयतें लिखें, बीच में लिखते जाएं। रेवलेशन चैप्टर नंबर 4, सुने ध्यान से। प्रकाशित वाक्य 4 अध्याय, क्या लिखा है यहाँ पे? यहाँ पे लिखा है, सुने, आफ्टर दिस आई लुक्ड एंड बिहोल्ड ए डोर वॉज ओपन। क्या हुआ प्रकाशित वाक्य 4 अध्याय में? ये जो वर्ड है ना आफ्टर दिस, ये जो ग्रीक वर्ड है, इसका मतलब है आफ्टर दिस इवेंट, कोई घटना है जो घटी है। प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय के बाद उस घटना के घटने के कारण स्वर्ग में डोर खुला है। जो ग्रीक कंजंक्शन है यहां पे ग्रीक ग्रामर में, दैट डिनोट्स दैट देयर इज एन इवेंट दैट हैज हैपेंड, कुछ घटा है जिसके कारण स्वर्ग में क्या हुआ, दरवाजा खुला। आपको मालूम ये दरवाजा बंद कहां हुआ था? ये दरवाजा बंद हुआ था भाइयों और बहनों अदन के बाग में। डोर क्लोज कर दिया गया और एडम और ईव को निकाल दिया गया। अब ये डोर खुल गया है यीशु मसीह के लहू के द्वारा, यीशु मसीह की कुर्बानी के द्वारा, यीशु मसीह की मृत्यु और यीशु मसीह के पताल और शैतान के ऊपर जयवंत होने के कारण ये दरवाज़ा भाई और बहनों खुल गया है। आपको मालूम दरवाज़ा क्यों खुला है? क्यों खुलता है, खुलते हो आप दरवाज़ा? यदि कोई आपके घर में दाखिल होता है, मेरा ये पक्का विश्वास है, 4 चैप्टर के पहले वचन में दुल्हन अंदर एंटर कर गई है और दरवाजा खुला है। और क्या लिखा है? डोर इज ओपन्ड इन हेवन एंड फर्स्ट वॉइस विच आई हर्ड वॉज एज इट वर ऑफ अ ट्रम्पिट, फिर तुरी की आवाज है, तिरुआ, योम तिरुआ। मैं शुरू से आपको बताता जा रहा हूं कहां कहां योम तिरुआ हो रहा है, अर्थात दूल्हा आ गया और दुल्हन ले गया, फिर वही ट्रम्पिट की आवाज है, स्वर्ग खुलता है। कौन सी आवाज आ रही है? ट्रम्प की आवाज आ रही है। Talking with me, which said, "Come up hither, and I will show these things which must hereafter happen." उपरा, मैं तुझे वो सब चीजें दिखाऊंगा जो घटने वाली हैं। भाई और बहनों, दुल्हन चली गई है दूल्हा के पास, और जमीन पे घटनाएं घटने वाली हैं, ट्रिबुलेशन आने वाली है। After Yom Teruah, तुरियों के पर्व के बाद, हालेलुया। आपको मालूम अगला पर्व कौन सा है? पहला फसा, दूसरा अखबीरी रोटी, तीसरा हा बिकुरेम फर्स्ट फ्रूट का पर्व, चौथा पंतेक उसका, चारों पूरे हो गए। ये समर के फेस्टिवल हैं, स्प्रिंग फीस्ट हैं। फॉल की पहली फीस्ट क्या? योम तिरुआ, तुरियों का पर्व। तुरी फूकी जाती है, दूल्हा आता है दुल्हन को लेने के लिए, तब तुरी फूकी जाती है। और ये वो पर्व है, कब शुरू होगा उस घड़ी को दिन को कोई नहीं जानता। सुनिए सब बातें बाइबल में, मैं यीशु मसीह की आत्मा से आपके ऊपर खोल रहा हूं। ये वो है योम तिरुआ जिसके विषय में यीशु मसीह ने कहा। पंतेकुस्त के पर्व के बाद अगला पर्व है तुरियों का पर्व, अर्थात कलीसिया उठा ली। हर जगह मैं तिरुआ दिखा रहा हूं आपको, योम तिरुआ। और क्या लिखा है कलाम के अंदर? क्या लिखा है? हालेलुया, कलीसिया उठा ली जाएगी योम तिरुआ पे। अगला पर्व कौन सा है? अगला पर्व है योम किप्पुर। आज भाइयों बहनों थर्ड डे है,
रोशाना का, योम तिरुआ का, और हम उपवास में हैं प्रभु के अनुग्रह से। और अगले 7 दिन बड़े इम्पॉर्टेंट हैं, तौबा के दिन हैं, पश्चाताप के दिन हैं, प्रभु को ढूंढने के। वचन में लिखा है यशाया 55:6, सीक द लॉर्ड व्हाइल ही मे बी फाउंड। प्रभु को ढूंढो जब प्रभु मिल जाए। एक ऐसा समय आएगा आपके जीवन में आपको प्रभु नहीं मिलेगा, उसकी हजूरी नहीं मिलेगी, उसका कलाम नहीं मिलेगा। आपके लिए प्रार्थना करना, अभी समय है, सीक हिम, रन आफ्टर हिम, चेज हिम, गो आफ्टर हिम, बेग हिम, इम्प्लोर हिम, आस्क हिम टू क्लेंज यू, फॉरगिव यू, आस्क हिम टू ब्रेक योर बाउंडेजेस, टेल हिम आई वांट टू लिव फॉर यू, आई वांट टू बर्न द लाइट इन मी लॉर्ड जीसस। जिए उसके लिए, शैतान के लिए जी लिया बहुत आपने, अब जिए यीशु मसीह के लिए। तो भाई और बहनों, अगला पर्व है योम किप्पुर, यह है प्रायश्चित का पर्व, दुखों का पर्व। ये है 7 साल का सताव, जो आपके लिए नहीं है, दुल्हन के लिए नहीं है, यकूब की पीड़ा है। इज़राइल इस सताव में से जाएगा, और कौन जाएंगे? वो कलीसिया जो नीचे छूट जाएगी, लेफ्ट बिहाइंड अपोस्टेट चर्च, कुछ धोखा भी खा जाएंगे, छूट जाएंगे, कुछ होंगे वो कलीसिया जो ठंडी कलीसिया है, वो कलीसिया जो अपोस्टेट है, परवर्ट चर्च है, जो प्रभु को नहीं जानती, वो छूट जाएगी पीछे। और फिर मोरे लगेंगी भाइयों और बहनों, सुन लो, आप तैयारी कर लो, योम तिरुआ पे आपको मैं आगाह कर रहा हूँ, तुरियां फूंक रहा हूँ, ताकि आप तैयारी कर लें। आपको मालूम योम तिरुआ पे क्या होता है? योम तिरुआ पे हाई प्रीस्ट टेम्पल में जाता है। हमारा हाई प्रीस्ट है जीसस क्राइस्ट, टेम्पल में जाके बाहर आता है, वो यीशु मसीह की सेकंड कमिंग है। 7 साल हम उसके साथ रहेंगे स्वर्ग में, उसके बाद जीसस हमारे साथ पृथ्वी पे आएंगे। हालेलुया, हाई प्रीस्ट रिटर्न्स, दैट इज द सेकंड कमिंग, ट्रम्पेट इज साउंडिंग। ब्लास्ट हो रहा है हेवन में, अपना जीवन तैयार करें प्रभु के लिए, छोड़ दें गुप्त पाप। मैंने आज आपको सुबह बताए थे सिंस ऑफ प्रीसम्पचुअसनेस, प्रभु के लिए ज्योति से भरा जीवन जिए, पवित्र आत्मा की आग से भरा जीवन, सच्चा जीवन जिए प्रभु के लिए। 2 लाइफ नहीं है हमारे पास, एक चर्च की लाइफ और एक सेकुलर लाइफ, एक ही लाइफ है हमारे पास, वो प्रभु यीशु मसीह के लिए, वो आ रहा है। ये है योम तिरुआ, ये भेद मैंने आज आपको डिलीवर किया। प्लीज़ अब इसके बाद आप सभी यीशु मसीह के नाम में अपनी फेसबुक पे वॉच पार्टी करें, अपनी अपनी व्हाट्सएप पे जहाँ जहाँ ये मैसेज भेज दें लोगों को। अब ये ओनस आपके ऊपर है। प्रभु यीशु मसीह आप सबको बहुत बरकत दे। और यदि कोई आप में से बीज बोना चाहे, मुझे बार बार कहना अच्छा नहीं लगता, आई डोंट फील गुड, बट आई हैव टू टेल यू, because it's important that we teach people about sowing in a very healthy way. It is part of the gospel. Not to loot money from people, but to teach people the whole counsel of God. Parmeshwar ki sari ichcha. To agar aapne beej bona hai, aaj avashya boiyega, to mujhe message kijiyega, bataiyega, I will tell you the information, how you can sow the seed. Parmeshwar aap sabko bahut aashish dega, yom tirua pe, आप अपना जीवन प्रभु के चरणों में रखें। और अगले 7 दिन, ये नेक्स्ट जो लास्ट 3 डेज होंगे, हम फिर फास्टिंग करेंगे। आपने मेरे संग जुड़ना है लास्ट 3 डेज में, हाई होली डेज हैं, सेक्रेट डेज होंगे वो। आखिरी 3 दिन हम फिर उपवास करेंगे। प्रभु यीशु मसीह आप सबको बहुत बहुत बरकत दे। फादर आई ब्लेस ईच एंड एवरी वन दैट लिसन टू योर वर्ड, ब्लेस देम, ब्लेस देयर होम्स, हील देम इफ एनीबॉडी इज सिक, फ्लड देयर हार्ट्स विद योर पीस एंड जॉय। Lord, if anybody feeling lonely or depressed or dismayed, Lord, I pray that your spirit will move. Heal the brokenhearted, set the captives free by the power of your blood. I bless each and every person, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Yeshu Masih aapko aashish de. Turiyon ka parab, Yom Tirua, iske bhed Pavitra Atma ne aap pe khole hai. The Lord bless you. Sabko Jai Masih ki.